इडियट यू वुमेन ची डफर कहीं की नॉनसेंस। कहाँ से आगे गवार डफर कहीं की। तू बड़ी तलक चौंडी है, बड़ी इतरा रही है यहाँ पे आके। गांव में आके गाँव जैसी ना रहे चली जाए आते सास की। अरे लौंडा इधर है ना कि इडियट डफर का मतलब क्या है बताइए जरा। अगर मैंने नहीं बता दिया तो लड़ाई करने लग जाएंगी। मैं डफर और इडियट माने होता सुंदर, सुशील, सुंदरता। अच्छा, अरे यहाँ का मतलब बहू मेरी तारीफ कर रही। अरे मेरी बहू तो कितनी अच्छी है। मैं हवा लाऊं 2 मिनट में। बहू जरा रुकी जरा। यस व्हाट हैपेंड। अरे बहू मैं तो यहाँ कह रही, तुम तो इडियट और डफर कह रही ना। तेरा पूरा खानदान डफर, तेरा पति डफर, तेरी सास डफर, तू डफर, तू पूरा खानदान ही डफर है तेरा।